हम फिर से इसको एक बार स्टार्ट करते हैं। आप खुद कमेंट करके बताइए कि इसमें कोई आवाज़ है या नहीं है। तो फाइनली मैंने अपनी गाड़ी की चैन में मोबिल डलवा लिया है, क्योंकि मेरे पास में चैन लूप अचानक मिली नहीं और चैन क्लीनर भी नहीं मिला। सलाम, सत श्री अकाल, नमस्ते। मेरे पास में है MT-15 और MT-15 की मुझे कुछ नॉइज़ इंजन की लग रही थी, तो मैंने सोचा लाइए उसको चेक कर ले इंजन सही है या नहीं। वैसे भी इंजन, अगर इंजन जैसे इसमें इंडिकेशन लाइट देता है इंजन में कुछ प्रॉब्लम है तो लेकिन इसमें कोई ऐसी ख़राबी नहीं दिख रही है। फिर भी मुझे चलाने के बाद में, कुछ दूर के बाद में ऐसा लगता है कि जैसे इंजन से कुछ कर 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 की आवाज़ आ रही है। ये पता नहीं सारी गाड़ियों में ऐसा होता है या सिर्फ मेरी गाड़ी में इस तरह का है। तो चलिए आइए देखते हैं, इसको चेक करते हैं एक बार चल के। तो मेरी गाड़ी की चाबी है यहाँ पर ये मेरी गाड़ी की चाबी है और मैं इसको ले करके चलता हूँ अपनी गाड़ी की तरफ। गाड़ी की आवाज़ चेक। क्या डॉक्टर? ये मेरी गाड़ी है, मैंने चाबी लगा दिया। इसमें कोई भी इंजन लाइट नहीं आ रही है, फिर भी इसको स्टार्ट करके देखते हैं। ये न्यूट्रल पर है। क्या इंजन की कोई नॉइज़ आपको लग रही है? मेरी गाड़ी में ऐसी कोई भी आवाज़ नहीं आ रही है इंजन की, लेकिन मुझे कुछ दूर चलाने के बाद में जैसे कर कर की आवाज़ आती है। अभी मेरी सर्विस होने वाली है, मैं सर्विस में इसको दिखाऊंगा कि ऐसी आवाज़ क्यों आ रही है। फ़िलहाल मेरी गाड़ी में अभी इंजन की कोई भी आवाज़ नहीं है। ये गाड़ी तकरीबन चल चुकी है, मैं आपको बता देता हूँ। मेरी गाड़ी टोटली चल चुकी है 6432 किलोमीटर। इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है फ़िलहाल। कभी कभी मुझे फ़ील होता है शायद मेरा वहम हो, लेकिन इस बार मेरी सर्विस आने वाली है तो मैं इसको एक बार चेक करूँगा। गाड़ी की इसमें काफ़ी कंप्लेन आई हुई है कि गाड़ी में जो है MT-15, कई गाड़ियों में ऐसी कंप्लेन आई है कि इंजन की आवाज़ जो है ज़्यादा आने लगती है और इंजन इंडिकेशन भी नहीं देता है कि इंजन में कोई प्रॉब्लम है। जैसे ये यहाँ पर ये इंडिकेशन इंजन का है, यहाँ पर भी शो नहीं करता है कि इंजन में कोई प्रॉब्लम है। तो एक बार सर्विस सेंटर में आप जाकर के ज़रूर चेक करा लें, क्योंकि इसकी एक बेल्ट होती है। जब लिक्विड इंजन ऑयल जब गर्म होता है, हीट होता है तो पतला आता है, तो उसमें कट की आवाज़ जो है ज़्यादा आने लगती है। तो इसे आप पता कर लीजिए। हम फिर से इसको एक बार स्टार्ट करते हैं। आप खुद कमेंट करके बताइए कि इसमें कोई आवाज़ है या नहीं है।
इसको ऑफ कर दिया है। बस अभी फ़िलहाल मुझे एक ही प्रॉब्लम इसके अंदर नज़र आ रही है। जैसे ये चैन है गाड़ी की, ये चैन बारिश काफ़ी हुई है, बारिश की वजह से जो है ये देखिए रस्टिंग होने लगी है यहाँ पर, और इसकी वजह से चलाने में मुझे बहुत आवाज़ आ रही है, खटखट खटखट की आवाज़ आती है, लड़ती है चैन, खरखराने की तो मज़ा नहीं आता है, गाड़ी बिल्कुल स्मूथ नहीं चल रही है। आज मैं इसको लेकर के जाऊँगा चैन क्लीन कराने के लिए, क्योंकि मेरे पास में स्टैंड भी नहीं है इसका, मैं अकेले चैन जो है क्लीन नहीं कर सकता हूँ। इसलिए आज इसको लेकर के जाऊंगा शॉप पर, इसकी हल्की सी चैन क्लीन करा लूँ, फिर उसके बाद में मैं सर्विस कराऊंगा ही। इसकी वजह से देखिए आप खुद को नज़र आ रहा होगा, ये चैन बिल्कुल रस्टिंग लगी हुई है चैन में। और इसका तो चैन क्लीनर और चैन लूप दोनों आता है, लेकिन मेरे पास नहीं है, मैंने मंगाया नहीं है। तो फ़िलहाल के लिए मैं इसको जो है थोड़ा सा बस क्लीन कराऊँगा, फिर उसके बाद देखता हूँ कि गाड़ी चलती कैसी है। अगर गाड़ी स्मूथ चलने लगी तो मैं इसको फिर दोबारा चैन क्लीनर और चैन लूप दोनों जो है वो मंगाऊंगा, फिर आपको बताता हूँ मैं। बाकी गाड़ी में कोई दिक्कत नहीं है, गाड़ी बिल्कुल अच्छी है, नई है, बहुत ही संभाल के चलाई गई हुई गाड़ी है। तो फाइनली मैंने अपनी गाड़ी की चैन में मोबिल डलवा लिया है, क्योंकि मेरे पास में चैन लूप अचानक मिली नहीं और चैन क्लीनर भी नहीं मिला, तो इसकी वजह से मैंने जो है इसमें थोड़ा सा मोबिल जो है डलवा लिया था इस जगह पर। अगर आपको भी ऐसे नहीं मिलती है चैन और चैन लूप नहीं मिलती है, तो आप इमरजेंसी में जो है हल्की सी मोबिल जो है इसमें पड़वाइए। कम से कम हफ्ते 10 दिन आप बहुत आराम से चल पाएंगे। जब से मैंने डलवा लिया है, गाड़ी बहुत गंदी भी हो चुकी है, जब से मैंने डलवा लिया है तब से जो है गाड़ी में आवाज़ जो है 90% ख़त्म हो गई है। और अभी मैंने मंगवाया है, आ जाए चैन लूप चैन क्लीनर तो वो भी करके दिखाएंगे। मेरे पास में गाड़ी का कवर भी नहीं है, इसीलिए मैंने ये पन्नी ख़रीद करके मैं लेकर के आया, 2 मीटर से ज़्यादा है तकरीबन, और इसी को कवर करके रखता हूँ क्योंकि बारिश का सीज़न है। आप देखिए हरियाली, तो इसी तरह इस गाड़ी को मैं ढक करके बंद कर देता हूँ। आप लोगों को पसंद आए तो कमेंट करिए।